के हत्यारों को, मासूमों के हत्यारों को। They trusted medicine to save their children and lost everything instead. मेरा नाम अमीन खान है। मैं अदनान का पिता हूँ। न्यूटन चिगली तहसील परासी जिला छिंदवाड़ा से हूँ। मेरा लड़के का जब ट्रीटमेंट हुआ था, बुखार आया था, तो जब उसकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ गई तो हमने छिंदवाड़ा नागपुर लेके गए थे उसको। तो जब ज़्यादा वो लगने लगा तो हमने तुरंत डॉक्टर से मुलाकात की जब इलाज के दौरान। तो उन्होंने बोला वो डिफ़िकल्ट है, बोले इसकी भी बोले तबीयत थोड़ा सा डिबेट कर ले तो आपको थोड़ा पैसा का इंतजाम करना पड़ेगा। किडनी का इन्फेक्शन बताया था डॉक्टर ने नागपुर में भी। तो हमने तुरंत में तो जेवर भेज दिए थे हमने। और उसके बाद फिर उसकी तबीयत नहीं आराम लगी, सुधरी, तो फिर उसके बाद हमने रिश्तेदारों से, अड़ोस पड़ोस वालों से उधार पानी करके 6-7 लाख रुपये हमको लग गए। यानी हमको लेना पड़ा उधार, इधर उधर से जेवर तक हमने भेज दी तुरंत। और उसके बाद अब कंडीशन ऐसी है कि ना हमारा बच्चा बचा और ना ही पैसा बच पाया। पैसा तो लग गया उसको, हमको गम नहीं है, लेकिन हमारा बच्चे को हम नहीं बचा पाए। Money wasn't the issue, hope was, and it was stolen from them. Adnan was among the first of 22 children who would die after consuming toxic cough syrups. For little Shivpal, it was 40 drops of medicine that triggered vomiting, dizziness, and the slow shutdown of his kidneys. को करुण सोनी यहाँ ले गया था हमने 19 अगस्त को। हाँ जी, अभी 19 को। हाँ, तो उसके यहाँ ले गया इलाज कराने। बच्चे को हल्की सी बुखार आई थी। नहीं, पिछले महीने की 19 या 19 अगस्त? जी 19 सितंबर। जी सितंबर। अरे बाप रे। ठीक, आप बोलते रहिए। 19 को ले गया उसके यहाँ, बताया तो उसने देखा पर्ची में, बच्चे की दवाई गोली लिख दिया। लिखने के बाद हम फिर मेडिकल से लाया दवाई गोली। मेडिकल से फिर उसको बताया तो हमने 40 बूंद, तो 40 बूंद ही पिलाए बच्चे को। 40 बूंद? हाँ, बूंद। 3 सिरप दिए थे उनमें। तो 40 बूंद ही तुरंत पिलाए बच्चे को। पिलाने के बाद बच्चे ने उल्टी कर दिया तुरंत बताया उसको। तो तुरंत फिर उन्होंने फिर पर्ची में फिर इंजेक्शन लिख के दिया। फिर इंजेक्शन लगाया बच्चे को फिर इंजेक्शन लगाने के बाद बोले कि अब घर चले जाओ, घर में पिला देंगे। फिर बच्चे दवा नहीं बदली, वही दवा रखी? हाँ, वही दवा दी। अच्छा, आपने वहाँ पिला के देखा और उसको तुरंत उल्टी हो गई? उल्टी हो गई तो उन्होंने इंजेक्शन लगा दिए बुखार बताया। तो फिर इंजेक्शन लगाने के बाद उन्होंने बोले घर चले जाओ। घर आ गया तो बच्चे के लाए घर में। बच्चे ऐसा मस्ता शरीर घुमा शरीर ऐसे सिर चकरा रहा था। रात के हमने दूध पिलाया। आपने दूध भी पिलाया था रात में? नहीं, पी रहे करके नहीं, बुखार आई, उल्टी कुछ नहीं पिया, कुछ नहीं पियो। चाय बनाई मैंने तो चाय छोड़ दिया। तो एक तो दही, एक कप चाय, कुछ खाने को नहीं होगा उसके पास की जो दवाई थी। उसी दिन से उसके पास की दवाई। तब तक आप एक बार दवाई दे चुके थे अस्पताल में? हाँ, एक बार घर आके भी दी थी? नहीं दी सर, पर दूसरी दवा दी थी। 6 घंटा बाद देने थे तो 11 बजे रात को दी। फिर मैंने बताया वही सिरप। हाँ, वहाँ जो पिलाई थी तो घर में आके 11 बजे दी फिर रात में। तो तुरंत उल्टी फिर कर दिए बच्चे। कर दिया। फिर सुबह फिर पेशाब को उठा बच्चे। बोले बच्चे मेरे साथ उठत रहा सब। तो मैंने बोली बेटा पेशाब कर रहा, तो बोले मम्मी नहीं आई, तबीयत खराब थी। फिर बच्चे फिर सो गए वहीं पर। मैं काम में लग गई। फिर सिरप पिलाया। उसके बाद फिर दिन में फिर उल्टी करा उसने। हर बार सिरप पीने के बाद लेकिन समझ में ऐसे कैसे आएगा कि किस कारण से हो रही होगी? बुखार था, हो सकता है। जी। और उसका टॉयलेट वगैरह सब रुक गया। Dhani was only 3, a cough, a simple syrup, but it turned into a nightmare. Her tiny body weakened, she stopped recognizing her parents, even stopped talking. तारीख की बात है मैडम, 25 तारीख को भैया ले गए। ऐसी खांसी आ रही थी उसको, हल्की फुल्की, और सर्दी थी। तो भैया ने उसको ट्रीटमेंट कराने ठाकुर डॉक्टर के यहाँ ले गए थे, ऐसे ठाकुर के परासिया। तो इलाज करा के लाए उसको, तो सिरप वगैरह दिए थे। वही 9 बजे करीब उसको 8 या 9 बजे ला के सिरप पिलाए। और थोड़ा सा खाना खाई, उसको उल्टी चालू हो गई, हरी हरी, एकदम हरी उल्टी। और दस्त भी हुए। वो उल्टी और दस्त सुबह तक चले। फिर दूसरे दिन फिर लेके गए भैया ने वहाँ, तो इंजेक्शन वगैरह लगाए उन्होंने।
ऐसे ही उसका 28-29 तारीख तक ट्रीटमेंट चला वहाँ पर आज। ये लगातार सिरप देते रहे उस दौरान? नहीं, फिर चेंज कर दिए। अच्छा। लेकिन पहले दिन जो सिरप दिए थे उन्होंने, तो वो जो सिरप उसके पीने के बाद उल्टी हुई और दस्त हुए, और दूसरे दिन से वो मतलब पहचानना बंद कर दी। मतलब बोलना वलना बंद कर दिया? बोलना ही बंद कर दी थी, पहचानना बंद कर। पेट में दर्द बताती थी। तकरीबन कितनी पिला दी होगी ये सिरप? कितनी बार, कितनी डॉक्टर ने कितनी बार का बोला था? वो सिरप तो खांसी और उसका था सर्दी जुकाम, और उसी दिन पिलाए थे बस। एक दो दफा? दो बार बस। 2 बार? हाँ, एक बार रात में, एक बार सुबह। कितना वो 1 चम्मच या कितना बोले थे? 5 ml। 5 ml? हाँ, इनकी डोज भी ज्यादा है ना? 5 ml बोले। 2 ml के बाद यहाँ 5 ml। फिर दोबारा आप वहाँ ले गए डॉक्टर साहब के हाँ, पास? दोबारा लेके गए तो फिर उन्होंने इंजेक्शन दिया, उल्टी का इंजेक्शन दिया, और फिर एक और इंजेक्शन दिया, एक छोटी वाली जो बोतल आती है ना, इंसुलिन क्या बोलते हैं उसको, चढ़ती है जो इंसुलिन। हाँ, इंसुलिन आदि चढ़वा। ऐसे करके 2-3 दिन उनका वो भी चला। बच्ची क्या जो शरीर सूज रहा था, ऐसा कुछ भी था? उस समय नहीं सूझ रहा था। उस समय बच्ची एकदम से मतलब पहले से तो ठीक थी, मतलब शुरू से सिर्फ सर्दी खांसी हुई थी। उसको लेके गए थे, सर्दी खांसी और हल्का बुखार था, लेके गए थे तो उन्होंने सिरप वगैरह दिए। अब जैसी पिलाए उसके बाद 10 मिनट बाद वो उल्टी चालू कर दी, हरी हरी उल्टी। फिर उसके बाद उसका 2-3 दिन ट्रीटमेंट करवाए वहाँ 28-29 तारीख तक, तो बच्ची पहचानना बंद कर दी। दूसरे दिन से ही पहचानना बंद कर दी, सुस्त हो गई थी एकदम। तकरीबन कौन सी तारीख रही होगी? 25 तारीख। 27 तारीख से पहचानना बंद? नहीं, 26 से ही पहचानना। 26 से? हाँ, वो सिरप पिलाने के बाद ही से। The culprit, Coldriff, a cough syrup manufactured by Sri Sun Pharmaceuticals. Tests revealed diethylene glycol, a toxic chemical in high concentrations. Even as children fell ill, authorities delayed action. Preliminary denials, partial tests, and late bans left families shattered. By the time the syrup was banned, many tiny lives had already been lost. 22 children, countless grieving families, one cough syrup, and a system that failed to protect its most innocent. For the parents of Adnan, Shivpal and Dani, hope and trust were stolen, leaving only heartbreak. Their children are gone and their voices demand justice. Zafar Iqbal for Mojo Story.